को तो चैनल सब्सक्राइब करी वीडियो लाइक करो कारण की आपरी चैनल में 3 થી 12 ધોરણ સુધીના વિડિયો આપવાના આવે છે તો તમને એનો લાભ મળી શકે प्रश्न एक प्रश्नों के उत्तर लिखिए आलू सब्जियों में कौन है तो आलू सब्जियों में सरताज है आपके पिताजी का नाम आपके पिताजी का क्या नाम है तो मेरे पिताजी का नाम कल्पेश भाई है आपके पिताजी की बहन का बहन आपकी क्या होगी तो मेरे पिताजी की बहन मेरी बुआ होगी आपकी पाठशाला का क्या नाम है मेरी पाठशाला का नाम सरस्वती विद्यालय है आपके चाचा का नाम क्या है मेरे चाचा का नाम परेश भाई है आगे विद्यार्थी मित्रों प्रश्न बे तरफ चित्र गिनकर संख्या को अंकों और शब्दों में लिखिए चित्र एक दो तीन चार पांच छा चौदह छे तो चौदह त्यार पछी प्रश्न त्रण कोष्टक में दिए गए शब्द चुनकर वाक्य लिखिए परिवार कुटुंब हमारा परिवार खुश रहता है हाथी गज हाथी जंगल में रहते हैं अध्यापक शिक्षक हमारे अध्यापक दयालु है घोड़ा अश्व घोड़े की सवारी करना मजा आता है पाठशाला विद्यालय हमारी पाठशाला का नाम सरस्वती विद्यालय है विद्यार्थी मित्रों तुम्हारे આ બધા જ વિષયના પેપરના સંપૂર્ણ સોલ્યુશન કે આગળના ધોરણના વિડીયો જોતા હોય તો આપણી વેદ ડિજિટલ નામની એપ્લિકેશન છે ગૂગલ પ્લે સ્ટોર ડાઉનલોડ કરો મોબાઈલ નંબર નાખો સેન્ડ ઓટીપી કરો આ રીતનું જે પેજ ખુલે જેમાં તમને ત્રણથી થી બારમાં ત્રણથી થી બાર ધોરણના વિડીયો મળી જશે એક્ઝામ પેપરમાં એકમ કસોટીના વિડીયો પેડ કોર્સમાં અન્ય વિડીયો મળશે આમાં તમે ત્રણથી થી બારમાં જશો એટલે તમારા ધોરણ પ્રમાણે તમને વિષય પ્રમાણે વિડીયો પાઠવા જ મળી जैसे तो तुम्हारा मित्रों दोस्तों ने खास जान कर जो चैनल में नवा चैनल सब्सक्राइब कर जो चित्र देखकर पांच वाक्य लिखिए मोर नु चित्र चे तो लिखिए मोर सबसे सुंदर पक्षी है इसकी लंबी गर्दन रंग रंगी पंख मधुर आवाज और मुकुट मोर की अनोखी पहचान है मोर को बरसात में पंख फैलाकर नाचना अच्छा लगता है मोर खलिहानों बाग बगीचे एवं जंगल में पाया जाता है मोर को चिड़िया घर में भी रखे जाते हैं। किड़ी मकोड़े मोर की खुराक है मोर हमारा राष्ट्रीय पक्षी है प्रश्न पांच रेखांकित शब्द का लिंग परिवर्तन करके वाक्य फिर से लिखिए यह लड़का है तो यह लड़की है मोर की गर्दन नीले रंग की है मोरनी की गर्दन नीले रंग की है धोबी कपड़ा धोता है धोबी कपड़ा धोती है मैं कक्षा चार की विद्यार्थी हूँ मैं कक्षा चार की विद्यार्थी हूँ ब रेखांकित शब्द का वचन परिवर्तन करके वाक्य फिर से लिखिए पत्ता हरे रंग का है पत्ते हरे रंग के हैं आम कच्चा है आम कच्चे हैं कक्षा चार की हिंदी की पुस्तक अच्छी है कक्षा चार की हिंदी की पुस्तकें अच्छी है गाय घास खाती है गाय घास खाती है प्रश्न छ अ निम्नलिखित शब्द के समान अर्थी शब्द देकर वाक्य में प्रयोग कीजिए जैसे आकाश गगन मेरी पतंग गगन में उड़ रही है पानी जल नीर, सलील बरसात में जल बरसता है सिपाही सैनिक सैनिक देश की रक्षा करते हैं धरती भूमि धरा भारत देश की भूमि पवित्र है निम्नलिखित शब्द के विरुद्धार्थी शब्द लिखकर वाक्य में प्रयोग कीजिए जैसे चलना तो चलना तो रुकना वाक्य प्रयोग हमें मुश्किलों से डर कर रुकना नहीं चाहिए नीचा ऊंचा गिरनार गुजरात का ऊंचा पर्वत है गुजरात का ऊंचा पर्वत है आना जाना जाना रोज हमें स्कूल पड़ता है निम्नलिखित वर्णों का उपयोग करके शब्द बनाइए नल चल जल कल पल तो आ रीते तुम शब्द बना सको तो खास आ चौक्स शेर करो चेनल तो सब्सक्राइब करो बराबर अस्तु जय हिंद जय भारत